सो गाइस, सबसे पहले चिकन को अच्छे से क्लीन करेंगे। 3-4 पानी से अच्छे से एकदम फुल्ली क्लीन करना है विनेगर डाल के। दैन उसके बाद पीसेस बड़े थे इसलिए मैंने थोड़े से कट लगाया हो और फिर उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अभी कट डाला हो और सारे स्पाइसेस ऐड कर देंगे। आपको जो भी मसाले चाहिए, मैंने कम मसाले ऐड किया हो क्योंकि ज़्यादा स्पाइसी नहीं खाते हम लोग, इसलिए मैंने नॉर्मली मसाले डाला हो। देन उसके बाद अच्छी से पूरा मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद आप इसको 10 मिनट के लिए छोड़ देना है।